हेलो वीवर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम आए हैं सलाम पार्क में, जो रियाद के सबसे ब्यूटीफुल और पीसफुल पार्क में से एक है। पार्क के अंदर एंट्री करने से पहले आपको टिकट लेनी पड़ती है और जैसे ही आप अंदर आते हो एक फ्रेश और रिलैक्सिंग एनवायरनमेंट फील होता है। यहाँ का सबसे स्पेशल अट्रैक्शन है इसका बड़ा सा लेक। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि इसका पानी कम्प्लीटली आर्टिफिशियल है, लेकिन इतना क्लीन और ब्यूटीफुल लगता है कि नेचुरल जैसा फील देता है। लेक के अंदर आपको क्यूट डक शेप बोट्स भी मिलती हैं, जिसमें बैठकर आप राइडिंग एंजॉय कर सकते हो। ये बोट्स आपको लेक के अंदर घुमाती हैं, जो एक अलग ही मज़ा देता है। और सिर्फ बोट ही नहीं, लेक में आपको बहुत सारी रियल डक्स भी देखने को मिलती हैं। उन्हें देखकर और उनकी आवाज़ सुनकर एक पीसफुल और हैप्पी फीलिंग आती है। फैमिली के साथ चिल करने के लिए परफेक्ट जगह है। पार्क में आगे बढ़ते हुए आपको छोटी छोटी शॉप भी मिलेगी, जहां से आपको स्नैक, कॉफ़ी और लाइट फूड ले सकते हो। यहाँ ग्रीनरी भी काफ़ी ज़्यादा है। बड़े बड़े पेड़, खासकर खजूर के पेड़, पूरी पार्क को और भी ब्यूटीफुल बना देती है। लोग यहाँ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ आते हैं, पिकनिक करते हैं और नेचर का मज़ा लेते हैं। हम लोग आफ्टरनून में यहाँ आए थे और उस टाइम का वेदर और एनवायरनमेंट दोनों ही काफ़ी प्लेजेंट था। सच में दोस्तों, अगर आप रियाद में हो और एक रिलैक्सिंग जगह ढूंढ रहे हो तो सलाम पार्क डेफिनेटली विजिट करना चाहिए। So viewers, enjoy the view. Take care. Bye.